नमस्कार बच्चों, होप ऑल आर फाइन एंड सेफ एंड ऑल्सो होप दैट यू हैव गॉन थ्रू द जर्नल एंट्रीज ऑफ द प्रीवियस क्लासेस एंड कंप्लीटेड द टू क्वेश्चंस व्हिच आई हैव गिवन फॉर यू एज प्रैक्टिस. लेट्स स्टार्ट विद टुडेज टॉपिक एंड आफ्टर कंप्लीटिंग द टॉपिक आई विल सॉल्व द क्वेश्चंस ऑन बोर्ड सो दैट यू कैन चेक इट आउट विद योर आंसर. ओके, टुडेज टॉपिक इज ट्रीटमेंट ऑफ रियलाइजेशन एक्सपेंसेस. प्योर realization expenses means process of dissolution incurs some expenses. Process of dissolution incurs some expenses and that expenses are called as realization expenses. Or dissolution expenses. Or liquidation expenses. Okay, so dissolution expenses, realization expenses or liquidation expenses. Okay students, here this process means already we have discussed at the time of dissolution of a business, all the assets of the organization will be sold out, liabilities will be paid off and some legal formalities, if any legal formalities that has to be fulfilled. Okay students, so for that purpose, partners can't do all alone all these activities. So to do all these activities, we will be appointing a broker or an agent will be appointed or an advertisement agency will be approached for doing all these activities. Okay, and for their services, the firm has to pay some amount as fees or charge, and this particular fees or charge or any outflow of cash is known as realization expenses. Actually, generally these realization expenses are being paid by firm, but in some cases a partner may also bear these expenses in lieu of a commission or remuneration paid to him. Let's move on to the next step. Actually, before we enter into the transaction part and journal part, we must know two words, that is bond and paid. Here bond, bear, yani ki aapka jo realization expenses hai wo kisne bear kiya hai ya bond by whom and paid by whom. Okay, so bond by whom yani ki kya hai, who has taken the responsibility or who has the obligation to pay the amount and actually who has paid the amount. Theek hai, yahan pe bond bhi dono kar sakte hain, either firm can bond this or even partner can bond this. The same way paid में भी आपका firm भी pay कर सकता है या partner भी pay कर सकता है. Okay students, so we'll see how many situations we are getting from this part. Okay, so there are different situations. So वो situation को हम यहाँ पे find out करेंगे कि कितना सारा situations है. Like firm, bond by firm, paid by firm. This is the first situation. Second, bond by partner, paid by partner. This is the second situation. Third one, bond by firm and paid by partner is the third situation. Bond by partner and paid by the firm is the fourth situation. ठीक है, ये जो four situation, these are the main situation. So before you go to the transaction, आप पहले ये situation को जानिए, इसमें कैसा उसका real journal entry दिया जाता है वो जानिए, then you go with the transaction and journal entry part. Okay, so हम इसी को अभी journal entry में convert करने के लिए एक छोटा सा table जैसा form करते हैं, उसमें आप journal entry आपका clear हो जाएगा. Okay students, हमने दो वर्ड बोला था, बॉर्न एंड पेड. यहां पे बोला था फर्म भी हो सकता है या पार्टनर भी हो सकते हैं. ओके, सो बॉर्न केस में क्या होगा, हमेशा जो भी बॉर्न करता है वो डेबिट में रहेगा,
जो भी पे करता है वो क्रेडिट में रहेगा, ओके, हुएवर एक्चुअल पेमेंट जिसने भी किया वो क्रेडिट में रहेगा, ओके. सो अब जर्नल में हम लोग क्या को डेबिट करेंगे एंड व्हाट हैज टू बी क्रेडिटर, सी बॉर्न बाय फर्म, ओके, बॉर्न बाय फर्म इट हैज टू बी डेबिटर. तो डेबिट में हम लोग क्या करेंगे, रियलाइजेशन को डेबिट करेंगे. सो रियलाइजेशन अकाउंट डेटा, ओके, द सेम वे अगर यहां पे मान लीजिए बॉर्न बाय पार्टनर, सो पार्टनर्स कंसर्न, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट विल बी डेबिटर. सेम वे यहां पे बॉर्न बाय फर्म एंड पेड बाय फर्म है, तो फर्म जब भी पे करता है तो यू हैव टू राइट आइदर बैंक और कैश, टू बैंक और कैश, ओके. वैसे ही अगर पार्टनर इज पेइंग, सो यू हैव टू राइट अगेन उसी का अकाउंट जो है क्रेडिट होगा. सो देन यू हैव टू राइट कंसर्न पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, ओके स्टूडेंट्स. नाउ सी आपका फर्स्ट सिचुएशन क्या है, फर्म बॉर्न बाय फर्म एंड पेड बाय फर्म, बॉर्न बाय फर्म एंड पेड बाय फर्म. तो दिस इज द फर्स्ट सिचुएशन. नेक्स्ट वन इज बॉर्न बाय पार्टनर एंड पेड बाय पार्टनर, बॉर्न बाय पार्टनर एंड पेड बाय पार्टनर, दिस इज द सेकेंड सिचुएशन, ठीक है. देन वॉट इज द थर्ड वन, फर्म बॉर्न बाय फर्म एंड पेड बाय पार्टनर, बॉर्न बाय फर्म एंड पेड बाय पार्टनर, सो दिस इज द थर्ड सिचुएशन. देन नेक्स्ट वन सी बॉर्न बाय पार्टनर एंड पेड बाय द फर्म, बॉर्न बाय पार्टनर एंड पेड बाय द फर्म. तो ये आपका फोर्थ सिचुएशन रहेगा. इसमें आप इजीली जो भी जर्नल एंट्री है वो इजीली लिख सकते हैं, समझ सकते हैं, ओके. सो ऑलवेज जस्ट रिमेंबर, जो बॉर्न करता है उसका अकाउंट हम लोग डेबिट में रखते हैं एंड जो पे करता है उसका अकाउंट क्रेडिट में रहता है, ओके स्टूडेंट्स. सो फर्स्ट फोर सिचुएशन दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट सिचुएशन दैट विल बी डिस्कस्ड हियर. द फर्स्ट सिचुएशन इज realization expenses are borne by firm and paid by firm, borne by firm and paid by firm. So आप सीधा यहाँ पे इसका journal entry देखिए, debit में realization account data and credit में to bank या cash है. तो यहाँ पे वही same हम लोग entry लिखेंगे. The entry is realization account data to bank account, okay. So first one over, next second realization, second one is realization expenses are borne by partner and paid by the partner. Realization expenses are borne by partner and paid by partner. Ab is case mein see in the debit also concerned partners capital account capital and credit also पेमेंट ऑल्सो कंसर्न्ड पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट. तो यहाँ पे कोई एंट्री नहीं देंगे हम लोग, क्योंकि ए टू ए या बी टू बी सी टू सी में हम लोग एंट्री नहीं देते हैं. सो हियर इन दिस केस यू हैव टू राइट नो एंट्री, ओके स्टूडेंट्स. नाउ द नेक्स्ट थर्ड केस, रियलाइजेशन एक्सपेंसेस आर बॉर्न बाय द फर्म एंड पेड बाय द पार्टनर. रियलाइजेशन एक्सपेंसेस आर borne by firm and paid by the partner. Okay, so borne by firm, जब भी firm borne करता है तो आपको यहां पे realization account लिखना होगा, account data to paid by partner. So payment में आपको क्या लिखना है, concerned partners capital account data. So for example हम लोग यहाँ पे B को ले रहे हैं, B has paid the expenses. So B is capital account, B is capital account लिख के आप amount यहाँ पे transfer करेंगे, okay. So third situation, realization expenses are borne by firm and paid by the partner, okay. Then what is the next situation,
रियलाइजेशन एक्सपेंसेस आर बॉर्न बाय पार्टनर एंड पेड बाय द फर्म. रियलाइजेशन एक्सपेंसेस आर बॉर्न बाय द पार्टनर एंड पेड बाय द फर्म. सो बॉर्न बाय पार्टनर एंड पेड बाय द फर्म. ओके, सो बॉर्न कौन कर रहा है? पार्टनर बॉर्न कर रहा है. तो आपको यहां पे क्या लिखना होगा? अगेन वी विल टेक बी एज एग्जाम्पल. सो बी इज कैपिटल अकाउंट डेटा, टू पे कौन कर रहा है? फर्म पे कर रहा है. तो फर्म जब पे कर रहा है तो क्रेडिट साइड में आपको क्या लिखना होगा? टू बैंक, टू बैंक. सो दीज आर द फोर सिचुएशंस विच आर वेरी इंपॉर्टेंट इन द रियलाइजेशन एक्सपेंसेस. ओके स्टूडेंट्स, ओके द नेक्स्ट सिचुएशन इज व्हेन अ पार्टनर इज पेड अ फिक्स्ड अमाउंट फॉर द पर्पस ऑफ बेयरिंग रियलाइजेशन एक्सपेंसेस एंड द एक्चुअल एक्सपेंसेस आर बॉर्न बाय अ पार्टनर, जो कि हम लोग सिक्स पॉइंट में लेंगे, सॉरी फिफ्थ पॉइंट में लेंगे, एंड बॉर्न बाय द फर्म, जो कि हम लोग सिक्स पॉइंट में लेंगे. ओके, द सिचुएशन इज सेम, ओनली बॉर्न बाय पार्टनर है या बॉर्न बाय फर्म है वो चेंज हुआ है. ओके, सो व्हेन द पार्टनर इज पेड अ फिक्स्ड अमाउंट फॉर द पर्पस ऑफ बेयरिंग रियलाइजेशन एक्सपेंसेस. सो यहाँ पे पेड फिक्स्ड अमाउंट फॉर द पर्पस ऑफ बेयरिंग रियलाइजेशन, इसको हम लोग पहले अलग करेंगे. ओके, सो फॉर दिस वन वी हैव टू गिव अ डिफरेंट एंट्री, देन वी विल गो फॉर द नेक्स्ट एंट्री. ओके, सो व्हेन बॉर्न बाय पार्टनर, पार्टनर को जो है एक पर्टिकुलर एक अमाउंट दिया जाता है टू बेयर द रियलाइजेशन एक्सपेंसेस. सो व्हेन फर्म is giving some amount to the partner, our journal entry should be realization account data to partner's capital account. Okay, so this is the first one. Then expenses and actual expenses are borne by a partner. जब वो expenses भी partner ही bond करता है, partner ही bear करता है, तो वहाँ पे हम कोई entry नहीं देंगे, because again it will be like A to A, B to B, C to C हो जाएगा. So there we won't give any entry. So यहाँ पे जो next situation है उसके लिए entry नहीं रहेगा. Okay, the same way यहाँ पे देखिए, when a partner is paid a fixed amount for the purpose of bearing realization expenses, same यहाँ पे वो ही है, paid a fixed amount for bearing the realization expenses, तो उसके लिए यहाँ पे वो firm bear कर रहा है या partner bear कर रहा है वो हम next देखेंगे. First क्या यहाँ पे point क्या है? paid a fixed amount. तो payment के लिए हम लोग again same entry को यहाँ पे repeat करेंगे, realization account data to partners capital account. Okay, and when it is paid by the borne by the firm, firm borne kiya hai, to already I told realization account data to bank account hoga. Because it is borne by the firm. Okay, the next point is seventh point. When the expenses are borne by one partner and paid by another partner, okay. For example, A is, it is the obligation of A. A has to pay, but B has paid the amount. ओके, तो यहाँ पे क्या होगा? एक्चुअली ए को पे करना था, लेकिन बी ने पे कर दिया है, तो ए का अमाउंट से डेबिट होके बी का अमाउंट में क्रेडिट हो जाएगा. ओके, सो ए इज कैपिटल अकाउंट डेटा टू बीस कैपिटल अकाउंट
दिस विल बी डन बाई द फॉर्म, क्योंकि फॉर्म ने पे नहीं किया, यहाँ पे ए को पे करना था लेकिन बी ने पे कर दिया. एक्चुअली ऑब्लिगेशन वॉज इट वॉज एज ऑब्लिगेशन, लेकिन बी ने पे कर दिया था. ओके, तो अब ये ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ही जो है फॉर्म क्या करेगा, ए का अकाउंट को डेबिट करके बी का अकाउंट में उसको क्रेडिट कर देगा. ठीक है, तो इसलिए ए इज कैपिटल अकाउंट डेटर टू बी इज कैपिटल यू हैव टू राइट. ओके ओके, सो स्टूडेंट्स, दीज आर द डिफरेंट सिचुएशंस ऑफ रियलाइजेशन एक्सपेंसेस, एंड होप यू आर क्लियर विद द रियलाइजेशन एक्सपेंसेस जर्नल एंट्रीज, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट इन रियलाइजेशन डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फॉर्म पार्ट. ओके, सो लेट्स स्टार्ट विद द क्वेश्चन. आई हैव गिवन यू टू क्वेश्चन, टेक द फर्स्ट क्वेश्चन. सी वॉट इज गिवन इन द क्वेश्चन, पास द जर्नल एंट्रीज फॉर द फॉलोइंग ट्रांजेक्शन ऑन द डिसोल्यूशन ऑफ द फॉर्म ऑफ सुधा एंड शिवा आफ्टर द वेरियस एसेट्स अदर देन कैश एंड आउटसाइड लाइबिलिटीज हैव बीन ट्रांसफर टू रियलाइजेशन अकाउंट. सो यहां पे जैसे मैंने पहले बताया था, रियलाइजेशन अकाउंट में आपका जितना भी असेट्स एंड लाइबिलिटीज था वो ट्रांसफर हो गया है. नाउ यू हैव टू डू द पेमेंट पार्ट. पेमेंट पार्ट में आपको जो एंट्री देना है वो आपको यहां पे करना था. ओके, सो द फर्स्ट ट्रांजेक्शन इज सुधा एग्री टू पे ऑफ हर हस्बैंड्स लोन. सो यहाँ पे एक्चुअली वॉट लोन अमाउंट सुधा हैज टेकन द रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ पेमेंट ऑफ हर हस्बैंड्स लोन. तो क्या होगा, रियलाइजेशन अकाउंट डेटर टू सुधाज कैपिटल अकाउंट यहाँ पे आपका एंट्री रहेगा. What is the amount? It is 19,000. Okay, so actually हम लोग क्या करते हैं, लाइबिलिटीज को यहाँ पे रियलाइजेशन क्रेडिट में आपने ट्रांसफर करके रखा हुआ है. एंड वेन यू डू द पेमेंट आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू कैश अकाउंट लिखेंगे, लेकिन यहाँ पे आपका कैश नहीं जा रहा है. एज सुधा हैज टेकन द रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ पेइंग द लोन, सो यहाँ पे हम लोग टू सुधाज कैपिटल लिखेंगे. तो क्या हो रहा है, रियलाइजेशन अकाउंट में आपका डेबिट दिखा रहा है. ओके, रियलाइजेशन अकाउंट डेटा टू सुधाज कैपिटल. ओके स्टूडेंट्स, सी द नेक्स्ट वन. सेकेंड, as date is not given I am writing the points. Okay, a debtor whose debt of rupees 9000 was written off in the books paid rupees 7500 in full settlement. Okay, so yahan pe kya hai, debtor whose debt of rupees 9000 was written off in the books paid rupees 7500 in full settlement. जो debtor's amount था वो 9000 का debtor amount था, लेकिन 7500 में ही वो full settlement के लिए amount दे चुका है. Okay, so the entry will be 7500 company को मिला है, firm को मिला है. So the entry should be bank account debtor to realization अकाउंट. ठीक है, लेकिन इट इज एक्चुअली 9000, लेकिन 9000 नहीं मिला है, फुल सेटलमेंट में आपको 7500 ही मिला है. सो यू हैव टू टेक वॉट एवर अमाउंट, एक्चुअल अमाउंट यू हैव रिसीव्ड. सो 7500 इज द अमाउंट यू हैव रिसीव्ड. तो 7500 यहाँ पे लिखेंगे. ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट सी द थर्ड ट्रांजेक्शन. शिवा टुक ओवर ऑल इन्वेस्टमेंट एट रुपीज 13,300. शिवा जो वहाँ पे एक पार्टनर है, उसने फुल इन्वेस्टमेंट जो जितना भी इन्वेस्टमेंट था 13,300 का, वो इन्वेस्टमेंट अमाउंट उसने ले लिया है. तो हम लोग क्या करेंगे, नाउ एट प्रेजेंट वी आर नॉट गोइंग टू गेट एनी कैश, तो उसका अकाउंट को, शिवा का अकाउंट को हम डेबिट करेंगे. ओके, सो द जर्नल एंट्री शुड बी शिवास कैपिटल अकाउंट डेटा टू रियलाइजेशन अकाउंट. ओके, व्हाट इज द अमाउंट, 13,300. ओके, होप ये सब आपने जर्नल एंट्रीज को स्टडी करके ये सब आपने करके रखा है. सो चेकआउट विद दिस आंसर. ओके, व्हाट इज द नेक्स्ट वन. सन्ड्री क्रेडिटर्स ऑफ रुपीज 10,000 वर पेड एट 9% डिस्काउंट. सो 10,000 का जो सन्ड्री डेटर्स है वो हमने पे किया है, बट एट द रेट ऑफ
9% डिस्काउंट में कितना होगा, 900 डिस्काउंट होगा, तो आपका अमाउंट रहेगा 9100 यहाँ पे डिस्काउंट रहेगा एंड आपका अमाउंट 9100. ओके, सो व्हाट इज द जर्नल एंट्री, सॉरी व्हाट इज द ट्रांसैक्शन, संडे क्रेडिटर्स ऑफ रुपीज 10,000 वेर पेड एट 9% डिस्काउंट. तो आप यहाँ पे कर रहे हो, सो इसलिए आपका जर्नल एंट्री क्या रहेगा, रियलाइजेशन अकाउंट डेटा टू बैंक अकाउंट, अमाउंट आपका 9100 रहेगा. लेट सी द नेक्स्ट ट्रांजेक्शन, रियलाइजेशन एक्सपेंसेस ऑफ रुपीज 3400 वेर पेड बाई सुधा फॉर विच शी वॉज अलोड रुपीज 3000. ओके, सो यहाँ पे वी आर नॉट गोइंग टू सी वॉट इज द अमाउंट बींग गिवन बाई फर्म टू सुधा, वी हैव टू सी वॉट इज द एक्चुअल अमाउंट ऑफ रियलाइजेशन. ओके, सो यहाँ पे एक्चुअल अमाउंट ऑफ वॉट इज द एक्चुअल अमाउंट ऑफ रियलाइजेशन, इट इज 3000. ओके, सो यहाँ पे रियलाइजेशन अकाउंट डेटा टू सुधास कैपिटल अकाउंट, द अमाउंट इज 3000 ओनली. सो वंस अगेन सी, रियलाइजेशन एक्सपेंसेस रुपीज 3400 वेर पेड बाई सुधा फॉर विच शी वॉज अलोड रुपीज 3000. तो यहाँ पे हम लोग 3400 जो एक्सपेंसेस शी हैज पेड वो हम लोग यहाँ पे नहीं लिखेंगे. एक्चुअली व्हाट इज द अमाउंट बीइंग पेड बाई फर्म दैट हैज टू बी टेकन इनटू अकाउंट एंड वो 3000 हम यहाँ पे लिखेंगे. रियलाइजेशन अकाउंट डेटा टू सुधास कैपिटल अकाउंट 3000. ओके, अगर सुधा ने पे किया है, 3400 पे किया हुआ है, तो वो क्या हो जाएगा, सुधास कैपिटल अकाउंट डेटा टू सुधास कैपिटल अकाउंट हो जाएगा. तो वहां पे नो एंट्री हम लोग देंगे. सो यहाँ पे जो फर्म सुधा को 3000 अमाउंट दिया है सिर्फ उसका एंट्री आएगा. ओके स्टूडेंट्स, द नेक्स्ट वन, सी द नेक्स्ट ट्रांजैक्शन, लॉस ऑन रियलाइजेशन ऑफ रुपीज 9400 वॉज डिवाइडेड बिटवीन सुधा एंड शिवा इन 3:2 रेशियो. ओके, अब बिजनेस को क्या मिला है, प्रॉफिट मिला है, लॉस मिला है, यहाँ पे लॉस मिला है, लॉस ऑफ अमाउंट 9400. ओके, सो इट हैज टू बी डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग द पार्टनर्स इन द इन 3:2 रेशियो. ओके, सो 9400 इंटू 3/5 इट इज 5640. ओके, सो और एक पर्सन का कितना रहेगा, इंटू टू, दिस इज फॉर सुधा एंड वन मोर पर्सन इज देयर शिवा. फॉर शिवा इट इज 3760. ओके, सो फर्स्ट विल राइट द जर्नल एंट्री. इन केस ऑफ लॉस अ पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट विल बी डेबिटेड एंड रियलाइजेशन अकाउंट विल बी क्रेडिटेड. ओके, सो यहां पे सुधास कैपिटल अकाउंट डेटा शिवास कैपिटल अकाउंट डेटा टू रियलाइजेशन अकाउंट. ओके, सो ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड, इफ इट इज अ लॉस यू हैव टू डेबिट द पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, इफ इट इज अ प्रॉफिट यू हैव टू डेबिट द रियलाइजेशन अकाउंट. ठीक है, सो फॉर सुधास कैपिटल अकाउंट वी विल राइट 9400 इंटू 3/5 वी गॉट 5640 एंड फॉर शिवा वी गॉट 3760. So relation in the relation account will transfer 9400. Okay, so this is the last amount. Okay students, hope you got the first answer. Okay students, see the second question. Pass the necessary journal entries for the following transactions on the dissolution of the firm of P and Q after the various assets and outside liabilities have been transferred to realization account. So, यहाँ पे क्या है, आपका realization account में अगेन ये transfer हो गया है, तो आप realization account से you are going to do the payment part ही आप कर रहे हैं, realize कर रहे हैं assets को या you are paying off the liabilities. Okay, so see the first one, bank loan rupees 12,000 was paid. So, bank loan 12,000 pay कर रहे हैं, so whenever payment is made by
फॉर्म रियलाइजेशन अकाउंट हैज़ टू बी डेबिटेड, ये हमने देखा था. सो रियलाइजेशन अकाउंट डेटा टू बैंक अकाउंट 12,000 से वो डेबिट हो जाएगा. ओके, सो 12,000 रुपीज फॉर्म का अकाउंट से जा रहा है. नेक्स्ट वन इज सी स्टॉक वर्थ रुपीज 16,000 वॉज टेकन ओवर बाई पार्टनर क्यू. स्टॉक जो ऑर्गेनाइजेशन का जो असेट है वो असेट को पार्टनर क्यू लेके जा रहा है, तो क्यू का अकाउंट विल बी डेबिटेड. क्यूज कैपिटल अकाउंट डेटा टू रियलाइजेशन अकाउंट, क्योंकि यहाँ हम लोग अमाउंट आना था. अगर अमाउंट आता तो बैंक अकाउंट डेटा टू रियलाइजेशन लिखते एंड इट विल इंक्रीज यूर रियलाइजेशन वैल्यू. लेकिन यहाँ पे क्यू लेके जा रहा है तो क्यू का अकाउंट को हम डेबिट करेंगे एंड बाद में रिकवर करेंगे. ओके, सो नेक्स्ट वन इज सी द थर्ड पॉइंट. पार्टनर पी पेड अ क्रेडिटर रुपीज 4,000. पार्टनर पी ने जो है एक क्रेडिटर है जो कि हमारा लायबिलिटी है, वो उसका जो 4,000 पेमेंट होना था वो पार्टनर पी ने डिस्चार्ज किया है. सो फॉर दैट डिस्चार्जिंग लायबिलिटी के लिए मैंने क्या बोला था, रियलाइजेशन अकाउंट. एक्चुअली रियलाइजेशन अकाउंट हैज टू बी डेबिटेड, क्योंकि हम लोग अमाउंट दे रहे हैं लेकिन एज द कैश इज नॉट गॉन आउट पी हैज पेड द अमाउंट, तो हम लोग पी को यहाँ पे क्रेडिट कर रहे हैं. सो रियलाइजेशन अकाउंट डेटा टू पी इज कैपिटल अकाउंट, द अमाउंट इज 4,000. ओके, नेक्स्ट सी एन एसेट नॉट appearing in the books of accounts realized rupees 1,200. एक एसेट है जो कि हमारा बुक में बैलेंस शीट में शो नहीं हो रहा है. सो व्हाट आई टोल्ड, इट इज़ एन अनरिकॉर्डेड एसेट. इट इज़ एन अनरिकॉर्डेड एसेट, लेकिन इसका जो अमाउंट आना है वो जितना भी आए हमें वो एसेट से मतलब नहीं है कि व्हाट इज़ द वैल्यू ऑफ दैट पर्टिकुलर एसेट. व्हाट आर द अमाउंट वी आर गोइंग टू रियलाइज फ्रॉम दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो जो भी अमाउंट हम रियलाइज कर रहे हैं उसको यहाँ पे हम अकाउंट में लेके आएंगे. ओके, सो जर्नल एंट्री विल बी बैंक अकाउंट डेटा टू रियलाइजेशन अकाउंट. जो अमाउंट आपका आया है अनरिकॉर्डेड एसेट से वो आप यहां पे लिखेंगे. सो बैंक अकाउंट डेटा यू हैव रिसीव्ड कैश, इट विल बी ट्रांसफर टू रियलाइजेशन क्रेडिट साइड. सो अमाउंट इज 1,200. ओके, द नेक्स्ट वन इज एक्सपेंसेस ऑफ रियलाइजेशन रुपीज 2,000 वेयर पेड बाय पार्टनर क्यू. जो एक्सपेंसेस है ऑर्गेनाइजेशन का एक्सपेंसेस है वो एक्सपेंसेस पार्टनर क्यू ने पे किया है. पार्टनर क्यों ने पे किया है, एक्चुअली ये जब कोई इन्फॉर्मेशन वहाँ पे नहीं रहता है कि हु हैज़ बॉर्न द एक्सपेंसेस एंड हु हैज़ पेड द एक्सपेंसेस, तो यहाँ पे आपको एक्सपेंसेस ऑफ रियलाइजेशन रुपीज 2,000 और पेड बाई पार्टनर क्यों दिया हुआ है, तो आप यहाँ पे पार्टनर क्यों को वो क्रेडिट अकाउंट क्रेडिट करेंगे एंड बाद में उसका अकाउंट में वो अमाउंट क्रेडिट हो जाएगा. ओके, रियलाइजेशन अकाउंट से. सो एक्चुअली इट इज़ बॉर्न बाई द फर्म, सो रियलाइजेशन अकाउंट हैज़ टू बी डेबिटेड एंड पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट शुड बी क्रेडिटेड. ओके, देन सी द लास्ट पॉइंट. प्रॉफिट ऑन रियलाइजेशन रुपीज 36,000 वॉज डिस्ट्रीब्यूटेड बिटवीन पी एंड क्यू इन द इन 5:4 रेशियो. ओके, वॉट इज द प्रॉफिट अमाउंट, इट इज 36,000, 5:4 रेशियो में ये डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है. So 9, okay, so next 36,000 into 4/9, it is 16,000. Okay, तो यहाँ पे देखिए realization account, what I told, if it is a profit realization account will be debited and partner's capital account will be credited. So यहाँ पे 36,000 है आपका जो ratio में आप इसको convert करेंगे तो partner P will be getting 20,000 and partner Q will be getting 16,000. Okay students, hope you have also completed, match it with this one and see what are the mistakes you have did. Okay students, that's all for today's class. Stay safe and stay home. Take care.